हेलो फ्रेंड्स, अभी अभी आपने एक कार रेस देखी। तो किसी भी वीडियो एडिटर पे अगर आप कोई रेस दिखाना चाहते हैं तो उसके दो तरीके हैं। या तो आप उस चीज़ को मूव करते हुए दिखाएं, या फिर उसके अलावा जो चीज़ें हैं उनको अपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हुए दिखाएं। तो जो बाकी चीज़ें हैं वो कितनी तेज़ी से अपोजिट डायरेक्शन में घूमेंगी, कितनी तेज़ी से अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगी, इस पर निर्भर करेगा आपकी स्पीड क्या बनती है। तो सबसे पहले आपको काइन मास्टर ओपन कर लेना है और काइन मास्टर पे जहाँ पे एक प्लस का निशान बना हुआ था उसको प्रेस कीजिए। इसको प्रेस करने के बाद आप ये 16:9 का आस्पेक्ट रेशो ले सकते हैं। और उसके बाद फिर आपको बैकग्राउंड में कोई सा भी कलर ले लेना है। मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर वाइट कलर लिया है, आप चाहें तो कोई और कलर भी ले सकते हैं। इस कलर को लेने के बाद इस पे हम रोड बनाएंगे, बाकी फुटपाथ बनाएंगे और बाकी चीज़ें बनाएंगे। तो सबसे पहले इसको ड्रैग कर लेते हैं। जितना भी हमको लंबा वीडियो चाहिए, 1 मिनट का, 2 मिनट का, मैंने यहाँ पे 1.5 मिनट्स यानी 1.5 मिनट का टोटल टाइम ले लिया है। अब यहाँ से मैंने लेयर में से मीडिया को लिया और फिर से मैं एक इसी तरह का रेक्टेंगल लूँगा और यहाँ पे मैंने लिया है, मैं कोई सा भी कलर ले सकता हूँ। उसके बाद कलर्स को चेंज किया जा सकता है। अब चूंकि ये थोड़ा सा रेक्टेंगुलर है, हमें और पतला पतला रेक्टेंगल चाहिए, इसलिए इसकी क्रॉपिंग कर ली जाएगी। और क्रॉप करने के बाद इसको यहाँ पे बीचों बीच आप एडजस्ट कर सकते हैं। ये आपका बाहरी प्लेटफॉर्म एरिया हो जाएगा और इसके बीच में हम जब एक और रेक्टेंगल ले लेंगे तो वो हमारी रोड हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने इसका डुप्लीकेट करके ले लिया है और यहाँ पे एक रोड से मिलता जुलता कलर, या फिर आप चाहें तो फैंसी बना सकते हैं, रोड का कलर रेड, ब्लू, ग्रीन कुछ भी लगा सकते हैं। ये हमारा रोड रेडी हो गया और जो पीछे हमने बैकग्राउंड लिया था वो हमारे प्लेटफॉर्म का काम करेगा। यहाँ पे थोड़ा ब्लूइश कलर लाइट हो रहा है, इसको आप कलर एडजस्टमेंट से थोड़ा सा डार्क कर सकते हैं। और ये हल्का सा अभी रोड से मिलता जुलता कलर है। हालांकि अभी डेमोन्स्ट्रेशन के लिए आप कोई भी कलर ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। इसके बाद सबसे ख़ास स्टेप है, आपको फिर से लेयर पे जाना है और ये फिर से हैंड राइटिंग वाला ऑप्शन दबाना है। यहाँ पे आपको एक बॉक्स लेना है रेक्टेंगुलर। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक बॉक्स लूँगा और इस बॉक्स को मैं वाइट कलर का ले लेता हूँ, यहाँ पे बीच में कहीं पे रख देता हूँ। और इसके बाद अब मैं इसको एनिमेट करने वाला हूँ। एनिमेट करने के लिए आपको ये लेफ़्ट हैंड पे डिलीट के बटन के ऊपर एक चाबी जैसा निशान दिख रहा होगा, उससे आप कुछ भी एनिमेट कर सकते हैं। काइन मास्टर में एनिमेशन का जो फंक्शन है वो बहुत ख़ास चीज़ है। ये जो नीचे आप देख रहे हैं, इस जगह पे टाइमलाइन होती है। यानी कोई भी चीज़ है, फ़ोटो है, वीडियो है, ऑडियो है, उसकी टाइमलाइन होती है। अगर आप उसको सेलेक्ट करेंगे तो ये दोनों तरफ येलोइश उसका बॉर्डर बन जाएगा और अब आप उसमें कोई भी फंक्शन कर सकते हैं। यानी जिस जगह पे भी आप उसको रखेंगे, वहाँ पे अगर आपने चाबी का निशान दबा दिया तो उस टाइम पर उस पर्टिकुलर फ़ोटो की, वीडियो की लोकेशन, रोटेशन, साइज़, ये चाबी तय करेगी। यही एनिमेशन होता है। तो इसका स्टार्टिंग पोजीशन, ये जो वाइट रेक्टेंगल है, इसका स्टार्टिंग पोजीशन लेंगे हम। इसको बाहर निकाल देते हैं सबसे पहले, राइट हैंड के भी बाहर, यानी वो फ्रेम में नज़र नहीं आएगा। उसके बाद हम कोई पोजीशन लेंगे, फिर की को दबाएंगे और उसके बाद हम लेफ़्ट हैंड के बाहर निकाल देंगे, यानी उसकी फ़र्स्ट पोजीशन और जो की वाली पोजीशन। उस दौरान ये जो वाइट रेक्टेंगल है वो स्क्रीन के राइट हैंड से लेके लेफ़्ट हैंड तक चला जाएगा। अब अगर हम कोई कार, कोई मोटर, कोई व्यक्ति, किसी को भी सिर्फ वहाँ पे खड़ा कर देते हैं और जब ये रेक्टेंगल इस स्क्रीन के थ्रू राइट से लेफ़्ट की तरफ जाएगा, तो जो भी व्यक्ति, जो कार, जो व्यक्ति, बस,
जिस भी चीज़ को हमने स्टेबल वहाँ पे रख दिया है वो ऐसा प्रतीत होगा कि ये लेफ़्ट टू राइट जा रहा है, क्योंकि उसके रिस्पेक्ट में जो रेक्टेंगल है वो राइट टू लेफ़्ट जा रहा है। इसके बाद मैंने क्या किया है, ये जो दो एक रेक्टेंगल है इसके जस्ट पीछे एक और रेक्टेंगल लगा दिया है, यानी दो रेक्टेंगल साथ में चलेंगे। फिर उन दोनों की कॉपी कर दिया है और पेस्ट कर दिया है। इस तरह दो बार करीब दो दो रेक्टेंगल्स निकलते हैं। उसको सेव कर लेना है और सेव करने के बाद एक वीडियो बन जाएगा। उस वीडियो को हमें 3 या 4 बार कॉपी कर लेना है, ताकि जो दो हैं हमारे, दो बार जो दो दो रेक्टेंगल निकले हैं वो करीब 3-4 बार निकल जाएंगे। तो ये एक साइक्लिक रिपीटेशन हो जाएगा इसमें। तो उसके बाद हमें वहाँ पे कार रख देनी है। आप चाहें तो 2 कारें रख सकते हैं, 3 कारें रख सकते हैं, अपोजिट साइड से कारें रख सकते हैं। सिर्फ आपको रखना है और थोड़ा बहुत मूवमेंट करना है आगे पीछे एनिमेशन के द्वारा, और ये सब कुछ इस तरह फील होगा कि जैसे कि सचमुच कोई कार रेस हो रही हो। इसमें आप साउंड इफ़ेक्ट्स डाल सकते हैं, आप कार को रोकने वाला इफ़ेक्ट डाल सकते हैं, ब्रेक लगने वाली आवाज़ें ले सकते हैं। यूट्यूब पर या फिर गूगल से आप सर्च करके आवाज़ें ले सकते हैं। इसके लिए आपको एक कार की पीएनजी इमेज गूगल पे सर्च करनी है जो बहुत इजीली मिल जाएगी, और उसे आप इस तरह सर्च कीजिए, कार फ्रॉम अबव पीएनजी। एग्जैक्टली यही वर्ड्स लिखिए, कार फ्रॉम अबव पीएनजी। तो जो भी कार आपको पसंद है वैसी कार आप ले सकते हैं और उसके बाद आप उनका एनिमेशन कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एडजस्टमेंट करते हुए थोड़ा सा आगे पीछे लेते हुए ये दो रेक्टेंगल्स को एनिमेट कर दिया है। इसके बाद मैं इन दोनों का एक एक कॉपी कर लूँगा और वो मैं थोड़ा सा फास्ट करके आपको दिखा देता हूँ। और बस एक छोटा सा वीडियो ये बना लेना है, यानी अब हमारा जो कार के अलावा बाकी सारी चीज़ें हमें सेव कर लेनी हैं और इसको एक्सपोर्ट कर लेना। एक्सपोर्ट कर लेना मतलब सेव कर लेना है। आप जिस रेजोल्यूशन में चाहें उस रेजोल्यूशन में सेव कर सकते हैं और ये हमारा एक वीडियो बन जाएगा। जो मैंने जैसा पहले कहा कि इस वीडियो को 4 बार कॉपी कर लेना है, 3 4 5 बार, जितने बार भी। तो इसको सबसे पहले सेव कर लेते हैं। जैसे ही ये वीडियो सेव हो जाएगा आपको बैक जाना है, काइन मास्टर का पूरा स्क्रीन दिखेगा। फिर से एक और बार बैक जाना है और फिर नया प्रोजेक्ट लेना है। याद रखिए, नया प्रोजेक्ट लेना है। नया प्रोजेक्ट लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मिक्सअप हो जाएंगी, तो इसलिए पूरी तरह से बैक चले जाइए, फिर से वही प्रोजेक्ट लीजिए और अब आपको मीडिया का बैकग्राउंड लेयर दबाना है। यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट किया हुआ जो हमने वीडियो बनाया था पूरा रोड वाला, जिसमें दो रेक्टेंगल राइट टू लेफ़्ट जाते हैं, वो वाला वीडियो आपको ले लेना है। और वीडियो लेने के बाद उसको 4 बार कॉपी करना है, ज़्यादा भी कर सकते हैं। कॉपी मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको स्पीड वेरिएशंस जब दिखाने रहेंगे तो वो कॉपी वीडियोस जो हैं वो बहुत काम आएंगे। आप किसी वीडियो में स्पीड 2x पे ले जाइए, किसी पे 0.25x पे कम कर दीजिए, तो जो आपकी कार की स्पीड है वो आपको चेंज होती हुई दिखेगी। कहीं पे आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं ताकि कार रुकी हुई दिख जाए, तो काफ़ी अच्छा वीडियो बनेगा। देखिए, सबसे पहले मैंने ये एक्सपोर्ट किया हुआ वीडियो ले लिया जो लास्ट में ही सेव था। इसके बाद मैंने ये कॉपी किए, ये एक कॉपी, दो कॉपी और ये 3, यानी कुल मिला के 4 वीडियोस हो गए। अब मैंने इसकी स्पीड देखिए 2x कर दी। तो अब जब मैं इस पर कार रखूँगा तो स्पीड के जो वेरिएशंस होंगे वो आपको अच्छी तरह दिखेंगे। अब ये कार का कोई यूट्यूब वीडियो हो जिसमें कार की आवाज़ आ रही हो, या फिर कोई ऑडियो कहीं से भी ले लीजिए, गूगल पे सब कुछ उपलब्ध रहेगा। तो यहाँ पे आपको अब काम सिर्फ इतना करना है कि ये देखिए स्पीड चेंजेस, ये 2x वाला स्पीड है तो ये फास्ट रहेगी। इससे भी फास्ट हो सकती है स्पीड, अगर आप इसे सेव करके अगली बार करेंगे तो 2x दबाएंगे तो टोटल जो
इफ़ेक्ट आएगा 4x का आ जाएगा। ये देखिए मैंने ये कार रख दी, इसको छोटा किया है। अभी मैंने इस कार की कॉपी कर लिया है, ये पूरा लास्ट तक टाइमलाइन पे खींच लिया। उसके बाद ये कॉपी कर दिया और कलर फ़िल्टर से मैंने इस कार का कलर चेंज कर दिया। फिर एक और कार ली है। कुल मिला के हमारे पास 3 कार्स हो गई। अब मैं इन कार्स को यहीं रखे रहने दूंगा, थोड़ा बहुत आगे पीछे करके, जो एनिमेशन का की चाबी वाला फंक्शन जो मैंने आपको बताया था उसके ज़रिए। ये देखिए ये कार मूव कर रही है और ये इसको मैंने थोड़ा सा येलो वाली कार को एनिमेट कर दिया। तो अब जो इफ़ेक्ट आएगा वो फाइनल आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब देखिए आप ये किस तरह कारें चलती हुई प्रतीत हो रही हैं। ये मैंने बहुत ही जल्दी बनाया। मेरे सीनियर सर थे एक, उन्होंने मेरे पिछले वीडियो पे वाह लिखा था, तो उसके बाद मुझे लगा नहीं यार एक रेस वाला वीडियो बनाते हैं। तो करीब 15 या 20 मिनट में ये वीडियो पूरा कंप्लीट कर लिया। इसलिए उतना स्मूथ नहीं बना। आप इसमें कई इफ़ेक्ट्स डाल सकते हैं और ये वीडियो बहुत अच्छा बन सकता है। जो एक्स्ट्रा चीज़ें आप इस वीडियो में कर सकते हैं वो ये है कि आप वीडियो को किसी जगह फ्रीज़ करके ब्रेक की आवाज़ लगा सकते हैं, तो कारें रुकती हुई प्रतीत होंगी। कार का कोलिजन करवा सकते हैं, जैसे ये रेड वाली कार को येलो से टकराएंगे और आप साउंड ले सकते हैं। गूगल पे आपको आराम से मिल जाएगा कार कोलिजन का। इसके अलावा सचमुच का रेस जैसा दिखता हुआ प्रतीत करवा सकते हैं, हेड ऑन कोलिजन दिखा सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप इस वीडियो में कर सकते हैं। तो आप एक बार बना के देखें, बहुत मज़ा आएगा। एनिमेशन बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ होती है। अच्छे सॉफ्टवेयर पे और अच्छे बनते हैं, लेकिन आप इसे बना के देखिए और इन्जॉय कीजिए।